Hello friends, welcome you all at my YouTube channel English World. Today we are going to read 25 questions of Emma. Emma is a novel by Jane Austen. So now without any delay, let's start. When was Jane Austen born? Jane Austen was born on 16th of December 1775. Jane Austen ka janm 16 December 1775 ko hua tha. Where was Jane Austen born? Jane Austen was born in Stevenson Rectory, Hampshire, England. Jane Austen ka janm Stevenson Rectory, Hampshire place jo England mein wahan par hua tha. When was Jane Austen died? Jane Austen was died on 18th of July 1817. 18th of July 1817 ko Jane Austen ki death ho gayi thi. Next question, question number 4. When was the novel Emma published? Novel Emma kab publish hua tha? Answer is 1816. The novel Emma was published in 1816. Next question. Who published this work? Ye jo novel hai Emma by Jane Austen. Who published this work? So kisne publish kiya tha? Answer is John Murray II. Next question. When was published the novel Emma in USA? First of all, Emma was published in 1816, but in USA. And 1816, it was in England. England mein 1816 mein published hota hai. Aur USA mein kab published hua tha? USA mein ye 1818 mein published hua tha. To dono places ki, England aur America dono ki alag alag publishing date thi. England mein to 1816 mein published ho jata hai. Lekin अमेरिका में 1818 में यूएसए में 1818 में पब्लिश हुआ था एंड इट वाज पब्लिश्ड बाय जॉन मोरे सेकंड. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ द सेटिंग प्लेस ऑफ द नॉवेल. जो सेटिंग प्लेस है नॉवेल का वो क्या थे? तो इट्स इज हाइब्री एंड द सराउंडिंग प्लेसेस ऑफ हार्टफील्ड. हाइब्री और हार्टफील्ड के जो सराउंडिंग प्लेसेस थे वही सेटिंग प्लेसेस हैं इस नॉवेल के. वहीं के विलेजेस में इसकी घटनाएँ घटती हैं. जो उपन्यास की जो सेटिंग है वहीं की है. क्वेश्चन नंबर 8, हु इज़ द प्रोटागनिस्ट ऑफ द नॉवल. नॉवल का प्रोटागनिस्ट कौन है? आंसर इज एमा वुडहाउस. एमा वुडहाउस इज द प्रोटागनिस्ट ऑफ द नॉवल. नेक्स्ट क्वेश्चन, हुज मैरिज टू प्लेस इन द बिगिनिंग ऑफ द नॉवल. सो द आंसर इज द वेस्टर्न्स. वेस्टर्न्स की मैरिज होती है जब नॉवल की शुरुआत होती तो उस दौरान वेस्टर्न्स का शादी समारोह हो रहा था. नेक्स्ट क्वेश्चन, whose first maiden name was Churchill? It's Mrs. Weston. Mrs. Weston का first maiden name Churchill था. Next question, who does rescue Harriet from gypsies? Harriet को gypsies से कौन बचाता है? Answer is Frank. Frank rescues Harriet from gypsies. What was the name of owner of property where the Martin lives? जहाँ Martin रहते थे उस property के owner का क्या नाम था? Mr. Knightley. Next question, how does Jane Austen describe Emma in the beginning of the novel? Jane Austen ने Emma Woodhouse को novel की शुरुआत में कैसे describe किया है? Answer is handsome, clever and rich girl. ये उनकी उपमाएँ देते हुए Jane Austen ने Emma Woodhouse को प्रस्तुत किया था. और Emma Woodhouse जो इसकी protagonist है तो ये उनकी qualities बताते हुए novel के शुरुआत में उन्होंने Emma को present किया था. Who was Mr. Knightley? मिस्टर नाइटले वॉज एमाज ब्रदर इन लॉ. मिस्टर नाइटले एमा के ब्रदर इन लॉ हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, व्हाट वाज द एज ऑफ एमा वुडहाउस. एमा वुडहाउस की एज क्या थी नॉवल के स्टार्टिंग में? सो द आंसर इज 21 ईयर्स ओल्ड गर्ल. 21 ईयर्स ओल्ड का ये प्रोटागनिस्ट है एमा वुडहाउस. 21 ईयर्स की थी. हाउ मैनी वॉल्यूम्स वर देयर वेन वॉज एमा फर्स्ट पब्लिश्ड. एमा जब पहली बार पब्लिश हुआ था तो ये कितने वॉल्यूम्स में आया था? आंसर इज 3. It was in 3 volumes when it was first published. Friends, if you like this video, please give the thumb of like. Like ka thumb de dijiye. As well as if someone is watching my channel first time, don't forget to subscribe it. Please channel ko jarur subscribe kar lein. Next question, George was Christian name of. George kiska Christian name tha? Mr. Knightley ka. Mr. Knightley ka Christian name George tha. What is the name of Mr. Knightley's estate? जो मिस्टर नाइटले का एस्टेट था
उसका क्या नाम था? आंसर इज डॉनवेल एबे. डॉनवेल एबे इज द नेम ऑफ मिस्टर नाइटलेसिस्ट. हु डज एनकरेज मिस्टर मार्टिन टू रीड द बुक द रोमांस ऑफ द फॉरेस्ट. मिस्टर मार्टिन को द रोमांस ऑफ द फॉरेस्ट बुक पढ़ने के लिए कौन एनकरेज करता है? आंसर इज हैरियट. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज़ द नीस ऑफ मिस बेट्स. मिस बेट्स की नीस कौन थी? जेन फेयरफैक्स. जेन फेयरफैक्स मिस बेट्स की नीस थी. नेक्स्ट, व्हाट वॉज द नेम ऑफ एमास गवर्नेस. एमास की गवर्नेस का क्या नाम था? मिसेस वेस्टन. नेक्स्ट क्वेश्चन, हुज एस्टेट्स नेम वॉज हार्टफील्ड. हार्टफील्ड किसका एस्टेट था? और ये सो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है. एमा वुड हाउस के स्टेट का नाम हार्टफील्ड था. एमा वुड हाउस इज अ प्रोटैगनिस्ट ऑफ द नॉवेल और उनके स्टेट का नाम हार्टफील्ड था. व्हाट वाज द कनेक्शन ऑफ मिस्टर नाइटले टू द वुड हाउस फैमिली. मिस्टर नाइटले का वुड हाउस फैमिली से क्या कनेक्शन था? हिज ब्रदर मैरिड एमाज सिस्टर. जो नाइटले का ब्रदर था वो एमा की सिस्टर से उसकी शादी हुई थी. हु वॉज एमाज सिस्टर. एमा की सिस्टर कौन थी? इजाबेला. इजाबेला वॉज द एमाज सिस्टर. Why does Emma pride herself? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. एमा को अपने ऊपर क्यों प्राइड था? आंसर, एट हर स्किल ऑफ मैच मेकिंग. उनको मैच मेकिंग, अपने जो उनका स्किल था मैच मेकिंग का, उस पर बहुत ज़्यादा प्राइड था. सो फ्रेंड्स, दीज आर 25 क्वेश्चंस ऑफ एमा बाय जेन ऑस्टन. डेफिनेटली यू हैव लाइक दिस वीडियो. इफ़ यू लाइक इट, डोंट फॉरगेट टू गिव द थंब ऑफ लाइक. एज वेल एज समवन इज वॉचिंग माई चैनल फर्स्ट टाइम, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब इट एंड प्लीज शेयर दिस वीडियो ऑल्सो. And keep watching, friends, and meet again in next video. Thank you, friends.